आप बोल रहे हो ये लोग की मजबूरी क्या है? ये लोग मजबूरी आपके सामने प्रस्तुत कर तो रहे हैं, लेकिन आप चोपड़े में लिखिए और अपना भी साइन करिए, कारीगर का साइन लीजिए। उनको दबाव से काम नहीं मिलेंगे, तो गलत दबाव तो कोई दिए नहीं। मेरी महबूबा, मेरी महबूबा, मेरी महबूबा, तुझे जाना है तो जा, तेरी मर्जी है क्या। अगर रूठ के चली जाएगी, मेरी मरने की खबर आएगी। Fuck off.